Okay, so we will start, right? So in last class, we studied that in order to find that resistors are in series and parallel, we have to check that the current in them is same or the voltage between them is same. Okay, right? Now, when we talk about series or parallel connection, okay, we know that in series connection, voltage is divided between each resistor. Yes, and in parallel connection, current is divided in between each section. So this is one type of problem that is asked in your syllabus, and you all know, right? So if we have two resistors, R1 and R2, in parallel, so the current in them is I1 and I2, voltage between them will be same. Means I1 R1 should be equal to I2 R2. Okay, so using KCL, I can say that I is equal to, this is I, right? I is equal to I1 plus I2. I is equal to I1 plus I2. Now we have to find what is the potential difference between this. If the current is I, so we know that I into R equivalent, I into R equivalent is equal to V. Yes or no? Tell me. V is equal to I into R equivalent. Yes. Okay. Any issue in that? No, right? And R equivalent is equal to R1 R2 by R1 plus R2 when R1 and R2 are in parallel. Yes, tell me. Everyone know this? Just raise your hand. Okay. So I can say that I1 into R1 is equal to V. Yes. So I1 should be equal to V by R1. Yes or no? Yes, right? And V is I into R equivalent, which is R1 R2 by R1 plus R2. So if you put the value of V and R equivalent, you will get I1 as I R2 by R1 plus R2. Yes or no? Tell me. Yes or no? You will get this, right? So I1 is equal to I R2 by R1 plus R2. In the same way, I2 is I R1 by R1 plus R2. That's why I can say that I1 by I2 is equal to R2 by R1. This can be used as a shortcut, right? So the current will be divided in reciprocal proportion as to the resistance. Yes or no? Tell me. This one you understood everything? So even though without solving, you can find the current by using this ratio if you know total current. Okay. So this is something that is used in your syllabus only. So this we already know. Okay. Now when you talk about a battery, okay, this is a battery. Now, when you talk about an ideal battery, right? What is an ideal battery? Tell me, what is an ideal battery? Anyone? Can anyone say what we have studied about battery, ideal battery? You have studied about batteries, right? So an ideal battery have zero resistance, zero internal resistance. Right? Have we ever studied
that battery have any resistance? No, right? If the battery have voltage 10 volt, then you study, okay, this is 10 volt. Hana? Got it? But in reality, battery have internal resistance. Okay? Even battery have some resistance, that is called as internal resistance. Got it? Yes or no? Tell me. ये सब को समझ में आ रहा है? बैटरी के अंदर भी रेसिस्टेंस होता है जिसको हम इंटरनल रेसिस्टेंस बोलते हैं, राइट? सो वी विल कंसीडर इंटरनल रेसिस्टेंस, स्मॉल आर वाला, राइट? इज इंटरनल रेसिस्टेंस. वी कैलकुलेट द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द बैटरी विच इज वीएबी, है ना, वीएबी एंड द ईएमएफ. The potential of the battery, just battery, is called as EMF. So, इसको E से represent करते हैं. So, according to Kirchhoff's voltage law, what do you think? What is voltage difference between A and B? Tell me. It will be E minus this, है ना? Got it? Right? If current is coming out of positive charge, right? ऐसे करेंगे. तो क्या हो जाएगा? VAB is equal to, common sense, खुद सोचो, यहाँ पे potential drop E है, इसके across भी तो कुछ potential drop होगा, है कि नहीं, right? So E plus current I होगा, I small r should be equal to VAB, समझ में आ रहा है कि नहीं? E is the potential of this battery, just battery, है ना? जो बैटरी का एक्चुअल पोटेंशियल है, राइट, दिस इज कॉल्ड एज ईएमएफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, व्हिच इज जस्ट पोटेंशियल ऑफ द बैटरी, एंड आर इज द इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ द बैटरी. ठीक है, गॉट इट? सबको समझ में आ रहा है? बताओ, सबको समझ में आ रहा है कि नहीं? सी, एक्चुअली व्हेन यू टॉक अबाउट अ बैटरी, सो बैटरी के अंदर भी तो वर्क डन होता है, है ना? बैटरी के अंदर भी तो करंट मूव करता है, तो ऑब्वियसली उसके अंदर भी कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होना चाहिए ना. सो जितना ईएमएफ वो प्रोड्यूस करता है, उससे थोड़ा सा कम वो डिलीवर करेगा, बिकॉज देयर शुड बी सम वर्क डन इनसाइड द बैटरी. गॉट इट? सो आई एम सेइंग, आई जस्ट एक्सप्लेन वंस अगेन. सी, व्हेन यू सी अ बैटरी, तुम लोग एक बैटरी देखते हो, ये बैटरी है, राइट? तो ये हो गया तुम्हारा नेगेटिव में मान लो, पॉजिटिव में मान लो, तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप VAB बोलते हैं, पोटेंशियल ड्रॉप अक्रॉस द बैटरी VAB. यस और नो? टेल मी. ठीक है, नाउ इफ यू सी इनसाइड द बैटरी, इनसाइड द बैटरी इट प्रोड्यूसेस सम ईएमएफ व्हिच इज E, राइट? बट बिकॉज़ द चार्ज इज मूव्ड इनसाइड द बैटरी, there should be some resistance, that is called as internal resistance. So ये जो पूरा सर्किट है, ये बैटरी के अंदर है, ये बैटरी के अंदर है, समझ में आ रहा है ये चीज? बैटरी के अंदर है, करंट तो सेम रहेगा यूजिंग KVL. अब देखो, ये EMF और ये resistance, so obviously potential drop between E and B should be something less than E, है ना? If it is सप्लाइंग करंट, करंट अगर ऐसे आ रहा है, तो मैंने क्या बोला था? देखो, ये पॉइंट ए मानो, ये पॉइंट बी मानो, क्या था? वी ए माइनस वी बी इज इक्वल टू दिस ई, दिस इज ओके, वी बी माइनस वी ए, है ना, ई माइनस आई इंटू स्मॉल आर, वेयर आई इज द करंट. गॉट इट? सबको समझ में आ रहा है? बिकॉज ये जनरेट कर रहा है, मान लो 10 वोल्ट जनरेट कर रहा है, करंट 2 एम्पियर का है, और इसका वोल्टेज, सॉरी, इसका रेजिस्टेंस 0.1 ओम है, 0.1 ओम. सो इंटरनल रेजिस्टेंस के कारण वोल्टेज ड्रॉप होगा थोड़ा सा, कितना ड्रॉप होगा? 2 × 0.1, 0.2 वोल्ट ड्रॉप होगा. तो बाहर बैटरी कितना सप्लाई करेगा? 10 माइनस 0.2, which is 9.8 volt. Battery safe or safe 9.8 volt supply karega. Got it? Sabko samajh mein aa raha hai ye cheez? That is your
terminal potential difference, which is V is equal to E minus IR. ठीक है, मैं ये समझा रहा हूँ, सबको समझ में आ रहा है ये चीज? ठीक है, got it everyone? What is the difference between terminal potential across the battery and EMF generated by the battery? ठीक है, so E is the EMF generated by the battery. ठीक है, E is EMF generated by the battery and V is potential drop across the battery. ठीक है, got it everyone? So V is equal to E minus IR. ये कब हो रहा है? When battery is discharging. The battery current supply कर रहा है. Battery is discharging. ठीक है, got it everyone? Yes. और V is equal to IR तो होता ही है. Where R is the external resistance. ठीक है, सबको समझ में आ रहा है ये चीज? बताओ, सबको समझ में आ रहा है? है ना? चलो, सो ध्यान दो, ये टेबल देखो, टेबल देखो. सो अभी हम लोगों ने राइट ओपन सर्किट, ओपन सर्किट मतलब यहां से बैटरी, ये स्विच है ना, स्विच ऑन है. जब स्विच ऑन रहेगा तो करंट क्या होगा बताओ? स्विच ऑफ मतलब सर्किट ओपन है. तो जब सर्किट ओपन है तो करंट क्या होगा? टेल मी, जीरो, राइट? सो अगर करंट जीरो हो गया तो ये क्या आ जाएगा? आईआर जीरो हो जाएगा. तो V इज इक्वल टू E हो गया, है ना, राइट? और रेजिस्टेंस क्या आ जाएगा? इन्फिनिटी. करंट जीरो मतलब रेजिस्टेंस इन्फिनिटी. यस और नो, टेल मी. Yes. Now, closed circuit में ड्यूरिंग डिस्चार्ज मीन्स बैटरी करंट सप्लाई कर रहा है. ठीक है, बैटरी करंट सप्लाई कर रहा है तो कुछ करंट होगा और कुछ रेसिस्टेंस होगा, है ना? और पोटेंशियल क्या हो गया? V इज इक्वल टू ई माइनस आई आर, राइट? ड्यूरिंग डिस्चार्ज. दैट्स व्हाई आई रोट ड्यूरिंग डिस्चार्जिंग. ना, ड्यूरिंग चार्जिंग, राइट? जब बैटरी को चार्ज करते हो तो खुद सोचो, जब बैटरी को तुम चार्ज करते हो तो बैटरी में करंट आता है, करंट निकलता नहीं है, है ना? जब करंट आ रहा है, राइट, तो कितना करंट आएगा? ऑब्वियसली इसमें पोटेंशियल ड्रॉप होगा, इसका पोटेंशियल ड्रॉप होगा, दोनों का एड होगा, है ना? पोटेंशियल अक्रॉस द बैटरी टर्मिनल. सो चार्जिंग केस में E प्लस आई आर. ठीक है, E प्लस आई आर. सबको समझ में आ रही है चीज? बैटरी चार्जिंग केस में करंट बैटरी के अंदर जा रहा है, दैट्स व्हाई बैटरी करंट के अंदर जा रहा है, तो दोनों का सम हो जाएगा, है ना? समझ में आ रहा है कि नहीं ये चीज? बताओ, समझ में आ रहा है कि नहीं? टेल मी एवरीवन, इफ यू आर गेटिंग, जस्ट रेज योर हैंड. This is your hand. ठीक है, everyone is getting this. See, you have to understand what is charging and what is discharging. तुम लोग को पता तो है ना charging और discharging क्या होता है, right? ये पूरा पूरा battery है. ठीक है, दो बना रहा हूं. नाउ व्हेन यू टॉक अबाउट चार्जिंग एंड डिस्चार्जिंग, ये पॉजिटिव टर्मिनल, ये नेगेटिव टर्मिनल, ये पॉजिटिव टर्मिनल, ये नेगेटिव टर्मिनल. अब बताओ, डिस्चार्जिंग के केस में, डिस्चार्ज मतलब बैटरी सप्लाइंग द करंट, यस और नो? टेल मी, यस और नो, राइट? सिर्फ बैटरी सप्लाइंग करंट, तो करंट ऐसे निकल रहा होगा, पॉजिटिव से निकल रहा होगा, नेगेटिव में आ रहा होगा, यस, है ना? ठीक है, तो ये इसके कारण करंट सप्लाई हो रहा है. तो ये जो करंट सप्लाई कर रहा है और जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो क्या होगा? दिस पोटेंशियल डिफरेंस माइनस दिस पोटेंशियल डिफरेंस, बिकॉज ये जो वर्क डन है
बैटरी के अंदर करने के कारण उसका कारण एक्चुअल पोटेंशियल डिफरेंस ए से बी में क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा ना, है कि नहीं? समझ में आ रही चीज सबको? समझ में आ रही नहीं? मींस अगर ईएमएफ 10 है और करंट मान लो 2 एम्पीयर है और उसका रेजिस्टेंस 0.1 ओम है तो इनके के बीच में कितना होगा? 9.8 होगा, कम होगा ना थोड़ा। एनी इश्यूज? सबको समझ में आ रहा है ये चीज? सबको समझ में आ रहा है कि नहीं? राइट नाउ होती है जब बैटरी चार्ज हो रही है, सो बैटरी के अंदर तुम करंट डालते हो ना, मींस बैटरी करंट करंट जा रही है, यस और नो? चार्जिंग का मतलब यही ना, तो बैटरी में करंट स्टोर कर रहे हो, राइट? तब जब तुम स्टोर कर रहे हो तो अब बताओ, अगर तुम यहाँ पे, अगर यहाँ पे तुमको कितना चाहिए, 9.8 चाहिए, तो यहाँ पे तुमको नेट करंट कितना देना पड़ेगा? 10 देना पड़ेगा ना, बिकॉज इसके क्रॉस भी तो ड्रॉप है, उसको भी तो कंसिडर करना पड़ेगा, 0.2 जो है इसके क्रॉस ड्रॉप, सेम अगर 2 एम्पीयर करंट है ना, तो इस केस में क्या हो जाएगा, 10 वोल्ट। सो दिस प्लस दिस चार्जिंग केस में, यस, इंट्यूटिवली समझ में आ रहा है, राइट? मैं केवीएल से समझा सकता था, ठीक है, बट वो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा अभी के लिए, ये कर लो, ठीक है? सबको समझ में आ गया ये चीज, ठीक है ना? शॉर्ट सर्किट मैंने बताया, शॉर्ट सर्किट में वोल्टेज जीरो, करंट इन्फिनिटी, रेजिस्टेंस जीरो, ठीक है, चलो, राइट? सो ये सब केसेस हम लोग देखेंगे, पहले हम लोग कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, ठीक है? पहले हम लोग कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, क्योंकि हर चीज नहीं पढ़ना है, ठीक है? चलो, यहाँ पे डायरेक्टली क्वेश्चन नंबर 5 देखेंगे, क्वेश्चन 5, ठीक है? क्योंकि ऐसे क्वेश्चन हम लोग फर्स्ट क्लास में किया है, ठीक है? ट्राई सॉल्विंग क्वेश्चन नंबर 5, एवरीवन ट्राई सॉल्विंग क्वेश्चन नंबर 5। सी, वी नो दैट वी हैव स्टडीड इन लास्ट क्लास दैट I इज इक्वल टू dq by dt, है ना? सो फाइंड I first in terms of t, then put the value for instantaneous current. Got it? Okay, Snigdha. Shanti, check करो तुम्हारा differentiation शायद गलत है, ठीक है? So let's see. We have d 4t square plus 2t by dt. So differentiation of 4t square is 8t, 4 bar हो जाएगा. So t square का 2t होता है. 4 into 2t, 8t plus 2t का differentiation just 2. क्योंकि 2 तो common bar आ जाएगा, right? है ना? तो ये हो गया करंट का फॉर्मूला. नाउ एट टी इज इक्वल टू 5 सेकंड, पुट टी इज इक्वल टू 5, 40 प्लस 2, 42 कूलम्ब, सॉरी एम्पियर, 42 एम्पियर, राइट? 42 एम्पियर, सो दैट्स योर फर्स्ट का आंसर. नाउ सी सेकंड वन, एवरेज. एवरेज क्या होता है? एट क्यू एट 10 माइनस क्यू at 0 divided by 10. This is your I average, है ना? Average क्या होता है ना? ठीक है? So Q at 10 कितना होगा बताओ? 100 plus for 400 plus 20, 420 divided by, और 0 में तो 0 हो जाएगा, by 10. ये भी 42 ही आएगा ना? Right? ये भी तो 42 आएगा, है कि नहीं? सबको समझ में आ रहा है? राइट? सो सेकेंड का भी आंसर 42 ही आ रहा है ना प्रज्ञा? यस, करेक्ट. बाकियों का देख लो एक बार, अलग अलग कैसा आ गया, राइट?
Q10 finite या average क्या होता है? Q2 minus Q1 by T2 minus T1. Yes, यही होता है ना? ये तो हमारे syllabus में भी है कि नहीं? है ना? सबको समझ में आ गया ये? बताओ सबको समझ में आया? If you got this, just raise your hand. If you got this, just raise your hand. Differentiate किया हमने और कुछ नहीं किया, है ना? Right? Okay. So जिसका ये हो गया है, question number 4 try करेगा. Question number 4. स्नेक दो, एवरेज करंट का फॉर्मूला क्या होता है बताओ? एवरेज करंट का फॉर्मूला क्या होता है? टेल मी, क्योंकि तुम्हारा सिलेबस में पढ़ना है. बताओ क्या होता है? इजंट इट Q2 माइनस Q1 बाय T2 माइनस T1? यस और नो बताओ. Q10 कितना है? Q10 भाई this is your Q, ठीक है, this is your Q, I is equal to 80 plus 2, ठीक है, ये I है, ठीक है, Q नहीं है, समझ में आ रहा है सबको? तुम लोगों ने I का वैल्यू निकाल दिया है, तुम लोगों ने I2 minus I1 by T2 minus T1 कर दिया है. ये किस डेफिनेशन के हिसाब से I एवरेज है? राइट, स्पीड, एवरेज स्पीड कितना होता है? एवरेज स्पीड क्या होता है? स्पीड एट T2 माइनस स्पीड एट T1 बाय T2 माइनस T1 होता है क्या? कि डिस्टेंस एट T2 माइनस डिस्टेंस एट T1 बाय T2 माइनस T1 ये होता है. बताओ, खुद सोचो, मतलब खुद सोचो क्या होता है. एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट है ना यार. एवरेज का मतलब क्या होता है? वेरिएबल तो चेंज कर दोगे, ठीक है? एवरीवन इज गेटिंग दिस? D2 माइनस D1 बाय T2 माइनस T1 होता है ना, राइट? सो इन द सेम वे I एवरेज विल बी Q2 माइनस Q1 बाय T2 माइनस T1. ये तो हमारे सिलेबस में भी था, राइट? गॉट इट स्निग्धो? ठीक है, चलो. ओके नन्या, फोर्थ वन. ठीक है, सॉरी माय बैड. तुम लोग को मैंने इंटीग्रेशन बताया क्या? इंटीग्रेशन बताया कि नहीं बताया? इंटीग्रेशन बताया ना थोड़ा सा, फॉर्मूला पुटिंग गेटिंग वाला? यस और नो टेल मी. मुझे जहां तक याद है इस साल नहीं बताया गया दैट इंटीग्रेशन इज रिवर्स ऑफ. नो, नॉट फॉर दिस चैप्टर. इस चैप्टर के लिए नहीं. जब मैं डिफरेंशिएशन पढ़ा रहा था उसके बाद मैंने एक क्लास एंटी ग्रेविटी का लिया था ना, where we studied that integration is nothing but reverse of differentiation. Yes or no? I don't remember, that's why I'm asking. Yes or no? Tell me. If not, then leave question before. Okay. Because I think that I have told you, right, that sin x ka differentiation cos x होता है, cos x, then cos x का integration, ठीक है, sin x होगा. It's antiderivative, means t का differentiation dt by dt 1 होगा, तो 1 का integration with respect to dt t हो जाएगा. T square का differentiation dt square by dt क्या होता है? 2t होता है, तो t का इंटीग्रेशन, t का इंटीग्रेशन, t
टी स्क्वायर बाई टू हो जाएगा, फिलहाल के लिए याद रखो, ठीक है, दैट द आंसर फॉर डिफरेंशिएशन, ठीक है, राइट, इज द इंटीग्रेशन ऑफ अपोजिट, ठीक है, गॉट इट, बस याद रखो। तो जैसे मैंने बोला डी क्यू बाई डी टी इज इक्वल टू आई, तो डी क्यू सॉरी माई बैड इज इक्वल टू आई डी टी, यस और नो, ये समझो डी क्यू बाई डी टी इज इक्वल टू आई, सो डी क्यू इज इक्वल टू आई डी टी, यस और नो, सबको समझ में आ रही है चीज, ओके, सो यहाँ पे डी क्यू क्या है, एक छोटा सा एलिमेंट है, मुझे क्यू चाहिए, दैट इज योर इंटीग्रेशन ऑफ डी क्यू इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ आई डी टी, इंटीग्रेशन जो होता है ना दैट इज योर कंटिन्यूअस सम, इट्स एक्चुअली द मीनिंग ऑफ इंटीग्रेशन इज कंटिन्यूअस सम। सो अब बताओ डी क्यू मीन्स वेरी स्मॉल पार्ट ऑफ क्यू, इफ यू कीप एडिंग स्मॉल स्मॉल पार्ट ऑफ डी क्यू वॉट यू विल गेट, टेल मी वॉट यू विल गेट, इंटुइटिवली बताओ, कैन यू हियर मी, या इफ यू कैन एड ऑल स्मॉल एलिमेंट्स ऑफ डी क्यू वॉट यू विल गेट, टेल मी, कोई बताएगा, सोचो, एनी वन, जस्ट थिंक एंड मैसेज ना, यस प्रज्ञा, वेरी गुड, राइट, ऑब्वियसली वी विल गेट क्यू, यस अनन्या, है ना, क्यू इंटीग्रेशन, अब ये क्यू हो गया, ध्यान दो, बस अगर सोचोगे तो हो जाएगा, कोई बड़ा चीज नहीं होता है, इंटीग्रेशन इज कंटिन्यूअस सम, जैसे हम लोग क्या करते हैं 1 2 3 4 सम करते हैं ना, वो डिस्क्रीट सम होता है, बट कोई चीज कंटिन्यूअस होती है तो उसके सम को हम इंटीग्रेशन से निकालते हैं, एज सिंपल एज दैट। नाउ आई डी टी, आई क्या है, आई इज आई नॉट प्लस अल्फा टी, ठीक है, डी टी, तो यहाँ पे भी सेम प्रॉपर्टी यूज हो जाएगी, ठीक है, तो इंटीग्रेशन ऑफ तो आई नॉट क्या है, कॉन्स्टेंट, कॉन्स्टेंट है ना, है कि नहीं, आई नॉट इज कॉन्स्टेंट, यस और नो, टेल मी, यस और नो, इज आई नॉट कॉन्स्टेंट, अगर तुम ध्यान से नहीं सुनोगे तो नहीं समझ में आएगा, ठीक है, तो ध्यान से सुनोगे तो समझ में आ जाएगा, राइट, सो कॉन्स्टेंट, सो मैंने बोला कि कॉन्स्टेंट जो होता है वो इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन दोनों से बाहर आ जाता है, तो क्या हो जाए, सिंपली डी टी प्लस, यहाँ पे अल्फा कॉन्स्टेंट है तो अल्फा बाहर आ जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ टी डी टी, ठीक है, ये सबको समझ में आ रहा है, यहां तक समझ में आया सबको, इस स्टेप तक समझ में आया, नहीं समझ में आया तो पूछो, मैसेज करो, नहीं पूछोगे तो नहीं आएगा, ठीक है, मैंने कुछ नहीं किया है, मैंने सिर्फ और सिर्फ ये लिखा दैट इंटीग्रेशन इज कंटिन्यूअस सम, जैसे डिफरेंशिएशन तोड़ना होता है वैसे ही इंटीग्रेशन जोड़ना होता है ना, नाउ इंटीग्रेशन का जो प्रॉपर्टी है फर्स्ट एंड सेकंड प्रॉपर्टी इज सेम एज डिफरेंशिएशन का फर्स्ट एंड सेकंड प्रॉपर्टी, दैट अगर कांस्टेंट है तो वो बाहर हो जाएगा, दो फंक्शन एडेड है तो उसका अलग अलग इंटीग्रेशन होगा, यस, तो दिक्कत इसमें नहीं, दिक्कत है तो हाथ उठा लो, थोड़ा सा समझने का ट्राई करो, राइट, खिचड़ी तो है नहीं, मुंह में डाला पेट में चला गया, सोचना पड़ेगा, राइट, सोचोगे समझ में आएगा, नहीं सोचोगे मूवी की तरह देखोगे तो सर के ऊपर से जाएगा, ठीक है, नाउ अब बताओ इंटीग्रेशन ऑफ डी टी क्या होगा, बताओ इंटीग्रेशन ऑफ डी टी, टेल मी,
डिशन ऑफ डीटी क्या होगा? वेरी गुड ध्रुव, टी, जस्ट टी ना, बिकॉज वन है ना, तो किसका डिफरेंशिएशन होता है? डी ऑफ व्हाट बाय डीटी इज इक्वल टू वन टी, सो दिस इज टी. नाउ इंटीग्रेशन ऑफ टी डीटी क्या हो जाएगा, टेल मी. इंटीग्रेशन ऑफ टी डीटी, वेरी गुड प्रियांशु, थोड़ी सी गलती कर दी ध्रुव, छोटा सा गलती कर दिया. टी स्क्वायर का डिफरेंशिएशन कितना होता है सोचो, ऐसे टी स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है? टू टी. तो टी का डिफरेंशिएशन, सॉरी टी का इंटीग्रेशन क्या होगा? यस, लिख दो टी स्क्वायर बाई टू, है ना, टी स्क्वायर बाई टू. गॉट इट एवरीवन? गॉट दिस, है ना, एवरीवन गॉट दिस, यस और नो? नो, टी स्क्वायर बाई टू ना, राइट, इधर आ जाए ना, है कि नहीं? अगर टू इधर था तो इधर ड्राइव होके डिवाइड होके इधर आ जाएगा. गॉट इट, राइट, यस और नो, टेल मी, ये समझ में आया? ठीक है, वेरी गुड, वेरी गुड, समझ में आ गया. तो ये क्या हो जाएगा? ये हो गया I not into t plus alpha t square by 2, that is your charge. समझ में आ गया? Got it? Confirm करना है तो इसको differentiate कर लो, I की value सेम आएगा, जो आई वैल्यू दिया हुआ है वही आएगा, है ना. डिफरेंशिएट करो तो आई नॉट टी, आई नॉट आ गया, अल्फा टी स्क्वायर बाई टू, अल्फा टी आ गया, तो चेक कर लो सही है ना. गॉट इट, यस और नो, टेल मी, टेल मी, यस और नो, यस. अब तुमसे क्या पूछा है? चार्ज एट टाइम टी इक्वल टू 10 सेकेंड्स, पुट कर दो 10 सेकेंड्स और अल्फा और आई नॉट वैल्यू पुट कर दो, आंसर आ जाएगा. ठीक है, गॉट इट, राइट. सो ये याद रख लो, एक्स टू पावर एक्स कैन यू हियर मी? या x टू पावर n का इंटीग्रेशन x पावर n प्लस 1 बाय n प्लस 1 हो जाता है, है ना. जैसे x पावर n का डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन ही हो गया, डिफरेंशिएशन क्या था? n इंटू x पावर n माइनस 1, तो डिफरेंशिएशन में कम होता है, इंटीग्रेशन में ज्यादा जाता है. ठीक है, ये लिख लो, ये काम आएगा. ठीक है, ये नोट कर लो सबको अपनी कॉपी में.